नमस्कार साथियों, बेबी हेल्थ गाइड में आप सभी का स्वागत है। साथियों, अक्सर आपने देखा होगा मौसम के चेंज होते ही बच्चे को खांसी जुकाम की शिकायत शुरू होने लगती है और रात को सोते वक्त घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है। तो साथियों, आज मैं आपको इस वीडियो में इन सभी को ठीक करने के उपाय बताऊंगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। साथियों, यदि छोटे बच्चों को खांसी जुकाम घड़घड़ाहट हो जाए तो आप मेडिकल से बेबी रब ले आएं। और बेबी रब बच्चों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। बेबी रब स्पेशल बच्चे के लिए बनाया गया है। पर साथियों, एक बात का आपको खास ध्यान रखना है कि बच्चे की उम्र 3 महीने से कम ना हो। बच्चे की उम्र 3+ मंथ हो तो इसका इस्तेमाल अवश्य करें। और इसे लगाने का सही तरीका है साथियों, जब बच्चा सो जाए तब उसकी ये चेस्ट पर लगाना है, बैक में लगाना है और पैरों के तलुओं में लगाना है। लगाने के बाद साथियों, बच्चों को पैरों में सॉक्स पहना दें और बॉडी को अच्छे से ढक दें, जिससे कि बच्चे को यह असर करे और बच्चे की खांसी जुकाम को ठीक करे। साथियों, इसे लगाते वक्त ध्यान रखें, यह बच्चे के नाक में नहीं लगाएं, कान में नहीं लगाएं और फेस पर इसका इस्तेमाल ना करें। तो साथियों, यदि आप बच्चे की खांसी जुकाम से परेशान हैं, बच्चा खांसी की वजह से सो नहीं पाता है, तो आप यह घरेलू उपचार अपनाएं। यह आपके बच्चे को तुरंत फायदा करेगा और खांसी से आराम मिलेगा। घड़घड़ाहट की समस्या खत्म हो जाएगी और बच्चे को सांस लेने में कठिनाई नहीं होगी। तो साथियों, आज की वीडियो मेरी यहीं समाप्त होती है। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।